So hi everyone and welcome back once again to the channel. So there are various questions that you guys have been asking regarding government schemes. Which ministries we have to cover? From where to cover the government schemes? How we can cover the government schemes? Which ministries are important? In a particular scheme, what all we have to cover? So all these questions will be answered in this video. And as usual and as every time, I am going to take 10 to 15 minutes of yours to clarify all your doubts. And please watch the video completely. Aadhi video dekhke, please don't ask the doubts. Theek hai? To puri video dekhna, and after this video, you guys will have the confidence about the government scheme, how you have to cover it, and how you have to move ahead with the preparation of government scheme. So everything will be discussed in this video. And I will also explain you through an example of a government scheme, that what all you have to cover in a particular government schemes and up to what depth you have to go while studying any particular government scheme. Okay, so let's start with it. And first of all, let's talk about the importance of government schemes. So agar main government scheme hota to mujhe to aisa lagta ki main hi bhagwan hu with respect to RBI grade B examination, because it is that one topic. Without doing that, you cannot clear this examination. This is not possible at all to clear the examination without doing government scheme sufficiently, right? Few days back, I was talking to a student, right? Kuch din pehle main student se baat kar raha tha. He was saying that he last year, in the last year examination, he was perfect in every subject. GA was good, quant was good, reasoning was good, English was good. So he was able to, you know, clear the phase one. But when it came to phase two, he wasn't clear. He wasn't able to clear the phase 2 examination. Especially he got very low marks in ESI. You know why? Because उन्होंने खुद बताया मेरे को कि because sir मेरा government scheme जो था वो ढंग से prepared नहीं था. So this is a topic which can cost your entire examination. And मैं आपको डरा नहीं रहा हूँ, मैं आपको सच्चाई बता रहा हूँ, right? अगर आप लोग इस exam को follow कर रहे हैं काफी time से, so you guys must have an idea about the importance of government scheme. So the government scheme is asked in phase 1 GA. अब आजकल फेज वन जीए में भी पूछने लगे हैं, पहले नहीं पूछते थे, बट दीज डेज दे आर आस्किंग क्वेश्चंस फ्रॉम द गवर्नमेंट स्कीम इन फेज वन एज वेल, राइट? एंड अराउंड 10 से 12 क्वेश्चंस आ जाते हैं, यू नो 10 टू 12 क्वेश्चंस. एंड गाइस, इवन वन क्वेश्चन कैन मेक अ ह्यूज डिफरेंस. एंड दीज आर द 10 टू 12 क्वेश्चंस व्हिच आई बिलीव कैन मेक अ वेरी बिग डिफरेंस, ऑलराइट? एंड ऑफ कोर्स दे आर ऑल्सो आस्क्ड इन फेज टू. फेज टू में भी पूछे जाते हैं ईएसआई में. एंड नो वंडर टुमारो दे आर गोइंग टू आस्क any particular scheme in finance current affair portion in objective part of FM paper. ठीक है, तो there is no मतलब इसमें कोई वो नहीं है कि हाँ नहीं ही पूछेंगे. तो they can ask government scheme anywhere. So the importance is very much in phase one, phase two, दोनों ही phases में government schemes का importance बहुत ज्यादा, और इतना importance है कि अगर मैं government scheme होता तो मुझे लगता है कि मैं ही भगवान हूँ, right? So this is the importance of government scheme. Let's do not waste more time on it. Now, how to prioritize the government schemes? This is something which is very important. This is something which is very, very important, guys. Now, which scheme you have to do first, then after that, which schemes you have to cover? So, first of all, you have to focus majorly on all the schemes which have been in the news for last 1 year. Chahe wo purani schemes hi kyun na ho, agar wo news mein aayi hai due to any reason. Any reason means due to any reason, like let's say किसी मिनिस्ट्री ने पार्लियामेंट्री रिप्लाई सबमिट किया विद रिस्पेक्ट टू एनी पर्टिकुलर स्कीम, सो दैट इज ऑल्सो कंसिडर्ड एज स्कीम्स इन न्यूज, राइट? और अगर कोई नई लॉन्च हुई है या कोई अपडेट हुआ है या बजट में कोई स्कीम अनाउंस हुई है, ऑल दीज स्कीम्स आर कंसिडर्ड एज स्कीम्स इन न्यूज. सो यू हैव टू फोकस मेजरली ऑन ऑल दोज स्कीम्स विच हैव बीन इन द न्यूज फॉर द लास्ट 1 year. मेजर क्वेश्चन अगर 100 क्वेश्चन आ रहे हैं तो उसमें से 70% क्वेश्चंस यहीं से आते हैं, स्कीम्स इन न्यूज फॉर द लास्ट 1 year, राइट? बट 30% क्वेश्चंस और भी कहीं से आते हैं, बट यू सो यू कैन नॉट इग्नोर दीज 30% क्वेश्चंस, बिकॉज चलो अभी तक का ट्रेंड ये है, यू नेवर नो दे विल चेंज द ट्रेंड इन दिस एग्जामिनेशन. इन दिस एग्जामिनेशन 30% क्वेश्चंस वो स्कीम्स इन न्यूज से पूछे और 70% क्वेश्चन वो पूछ ले लैंडमार्क स्कीम से, जो बड़ी बड़ी स्कीम्स है भारत सरकार की. फॉर एग्जाम्पल मनरेगा, फॉर एग्जाम्पल प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, फॉर एग्जाम्पल स्वच्छ भारत मिशन, फॉर एग्जाम्पल स्वामित्व, फॉर एग्जाम्पल स्वनिधि. सो ऑल दीज स्कीम्स विच आर बींग मार्केटेड बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया वेरी फ्रीक्वेंटली थ्रू वेरियस चैनल्स, दीज आर लैंडमार्क स्कीम्स, ठीक है, जो कि बहुत बड़ी बड़ी स्कीम्स हैं
भारत सरकार की, सेकंड प्रायोरिटी पे आपको उनको रखना है। एंड सेकंड प्रायोरिटी का मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि आप इनको छोड़ के जाओगे, नहीं छोड़ सकते आप। एंड फाइनली अगर आपके पास टाइम बचता है तो बाकी बची हुई स्कीम्स पे एक बार नजर मार सकते हो, राइट? इफ टाइम अलाउज यू कैन कवर दी अदर स्कीम्स एज वेल। सो दिस इज हाउ यू हैव टू प्रायोरिटाइज द स्कीम्स विच यू हैव टू कवर। फर्स्ट यू हैव टू कवर द स्कीम्स इन यूज फॉर द लास्ट वन ईयर, देन यू हैव टू कवर द लैंडमार्क स्कीम्स, एंड देन यू हैव टू कवर अदर स्कीम्स इफ यू आर लेफ्ट विद टाइम। ऑलराइट, सो दिस इज अबाउट द प्रायोरिटाइजेशन। नाउ वैसे मेरे ये एरिया का पार्ट नहीं है टू टेल द इंपॉर्टेंट थिंग्स, बट वेरियस पीपल वर आस्किंग दिस क्वेश्चन कि बता दो इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्रीज बता दो विद रिस्पेक्ट टू आरबीआई ग्रेड बी। देखो वैसे तो अगर अभी मैं आपको यहां पे जब बताऊंगा देन यू विल से अच्छा ये तो सारी मिनिस्ट्रीज हो गई, तो यस यू हैव टू कवर ऑलमोस्ट ऑल द मिनिस्ट्रीज फॉर आरबीआई ग्रेड बी, बट देर आर फ्यू विच आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड देर आर फ्यू विच आर जस्ट इंपॉर्टेंट। ठीक है, सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट की अगर हम बात करें तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस बिकॉज ऑफ द ऑब्वियस रीजंस यू आर गिविंग द एग्जाम ऑफ आरबीआई, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ विच इज डायरेक्टली कनेक्टेड टू ईएसआई सिलेबस, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन अगेन ईएसआई, एग्रीकल्चर, हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स, मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट एंड पंचायती राज, एंड मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट स्पेशली मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज से कुछ मेजर स्कीम्स आपको करनी है लाइक वी हैव स्वामित्व, देन मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्री, मिनिस्ट्री ऑफ वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट अगेन वेरी इंपॉर्टेंट, मिनिस्ट्री ऑफ लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई इसमें जो रिसेंट लॉन्च स्कीम्स होती हैं वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स अगेन इंपॉर्टेंट, मिनिस्ट्री ऑफ स्किल डेवलपमेंट, मिनिस्ट्री ऑफ पावर एंड रिन्यूएबल एनर्जी। सो गाइज इफ यू हैव हैड अ लुक एट द प्रीवियस ईयर पेपर ऑफ आरबीआई ग्रेड बी एग्जामिनेशन यू मस्ट हैव रियलाइज दैट ऑल ऑफ दीज मिनिस्ट्रीज आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, अलॉन्ग विद मिनिस्ट्री ऑफ फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज ओनली फ्यू स्कीम्स आर इंपॉर्टेंट हेयर, मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल्स अगेन वेरी फ्यू स्कीम्स आर इंपॉर्टेंट हेयर, मिनिस्ट्री ऑफ आयुष आई बिलीव ओनली वन मिशन इज इंपॉर्टेंट इन दिस मिनिस्ट्री दैट इज नेशनल आयुष मिशन, मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स अगेन ओनली अ फ्यू स्कीम्स, मिनिस्ट्री ऑफ फिशरीज एनिमल हस्बेंड्री एंड डेयरिंग द वेरी इंपॉर्टेंट स्कीम फ्रॉम दिस इज प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना, आई होप यू हैव हर्ड अबाउट दिस स्कीम, मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म there are various schemes like you know I'm forgetting the names of the scheme abhi, ministry of tribal affairs, so these are the important ministries, ye kaisi hai ye important ministries hai। now you will say sari ministry to bata di bhai aapne, dekho bhai sari nahi batai hai, ministry of railway baki hai, ministry of communication baki hai, ministry of home affairs baki hai, ministry of heavy industries baki hai, and in all these ministries as well agar koi scheme news mein aati hai to wo aapko karke jani hai, right? wo aapko karke jani hai without any doubt। ठीक है, अगर आपके पास टाइम कम है, अगर आपने लेट्स से आज से प्रिपरेशन शुरू करी है फॉर द आरबीआई ग्रेड बी एग्जामिनेशन देन यू कैन गो फॉर दीज मिनिस्ट्रीज, बट इफ यू गाइस हैव बीन प्रिपेयरिंग फॉर दिस एग्जामिनेशन फॉर अ लॉन्ग टाइम आई वुड सजेस्ट यू टू कवर दिस स्कीम कॉम्प्रिहेंसिवली। ठीक है जी, सो दीज आर द इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्रीज। नाउ द थिंग विच इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम वेयर वी कैन कवर, वॉट आर द सोर्सेज टू कवर द गवर्नमेंट स्कीम्स, सो आई हैव टोल्ड यू अबाउट द थ्री टाइप्स ऑफ स्कीम्स, स्कीम्स इन न्यूज, लैंडमार्क स्कीम्स एंड अदर स्कीम्स। तो अदर स्कीम्स भी स्टैटिक पार्ट में आ जाएंगी। तो फर्स्ट ऑफ ऑल फॉर स्कीम्स इन न्यूज देयर इज द रामबाण। व्हाट इज दैट रामबाण? दैट रामबाण इज द ऑफिशियल वेबसाइट ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया दैट इज प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो। एनी गवर्नमेंट स्कीम्स विच यू नो विच हैज बीन रिलीज और विच हैज बीन अपडेटेड और विद रिस्पेक्ट टू एनी पर्टिकुलर स्कीम एनी रिप्लाई हैज बीन सबमिटेड इज प्रोवाइडेड इन द प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो। ठीक है जी, प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो। But the problem with covering this website is that it is a very comprehensive website, very holistic website where you know a lot of information is provided by the government. So you have to figure out that okay, which information is important for me for the examination. So how can you do that in the given short span of time? Mark my words, you don't have to do it. Why? Because mehuna bhai, jab main hu tumhare samne PIB ke liye, then why? You are taking that pain of covering PIB website yourself. By PIB 247 ke sessions ho rahe hain. Usme every schemes in news, all the schemes which are in news are covered holistically. ठीक है जी? तो PIB 247 session के sessions देखो बिना किसी problem के, at least पिछले 6 महीने के देख के जाओ, at least। और मैं 6 महीने सिर्फ इसलिए कह रहा हूं because मैं ये मान के चल रहा हूं कि आपने आज से preparation शुरू करी है। ठीक है, but if you guys have been preparing for a long time,
then I would suggest you to go for 8 months at least, and if you can go for 10 months, then that would be a cherry on the top. All right. So I think schemes in news ki problem solve ho gayi. Schemes in news ki problem solve ho gayi. Right. Now what about the other schemes? Like for example, let's say Manrega ki baat karte hain. Ab Manrega kahan se padhu ji main? Dekho what I do. What I do is I pick up the official document of every scheme. Like for example, this is an official document. This is an image of an official document of Shrestha scheme. But you know what is the problem with these official documents? Each scheme document consists of at least 100, 150, 200 pages. So it is not possible for you guys to simplify that scheme or to compress that scheme in, let's say, 2 pages. It is not possible for you. So how you can do that? So there are 2 options with you. 2 options hai aapke paas. Pehla option kya hai? Ab aisa hai ki agar aise schemes ko karne jaoge, to it will take at least 30 years. Right, Babu Rao ki tarah aapko kam se kam 30 saal ka samay lag jayega ye sari schemes ke document ko cover karne ke liye. But of course, you don't have that much time. You have a limited time. Theek hai? So how you can do that? You have 2 options. First option is for non-enrolled student. Theek hai? First option is for both, in fact. Non-enrolled and enrolled student. Government schemes ke revision sessions I have started. I have started the revision sessions of government schemes. In these revision sessions, what I am doing is I am framing a question with respect to any particular scheme, and I am telling the extra information, all the information required with respect to that scheme. Agar aapne abhi tak nahi dekha hai, to ek baar jaake dekho. Aapko samajh mein aa jayega ki more than this is not required for the RBI grade B examination. ठीक है, चाहे आप enrolled हो या non-enrolled हो. ठीक है, now if you are a non-enrolled student, what all you have to do is to make notes out of these classes. आपको notes बनाने पड़ेंगे. But enrolled student अगर आप हैं, तो आपके पास already इनके PDF है, तो you can revise all those schemes through the PDF. Okay, I hope I am clear. इसके अलावा कहीं मत जाना. I can guarantee this, कोई YouTube चैनल इस देश का नहीं है जो कि इतनी डिटेल में आपको गवर्नमेंट स्कीम्स करा देगा विद रिस्पेक्ट टू RBI ग्रेड बी एग्जामिनेशन. इफ यू आर फॉलोइंग एनी मंथली मैगजीन, लेट्स से अगर आप किसी भी XYZ चैनल के या किसी भी XYZ यू नो ऐसे इंस्टीट्यूट के जो कि UPSC की प्रिपरेशन कराता है, अगर आप उनका डॉक्यूमेंट फॉलो करोगे स्कीम्स के लिए, कर सकते हो. बट देयर इज अ प्रॉब्लम in UPSC, they don't ask questions in so much depth with respect to the government scheme, but on RBI they ask. RBI mein wo depth mein jaate hain. So in RBI more comprehensive coverage is required as compared to the UPSC examination. theek hai, so you can rely on these sessions. theek hai, and वैसे भी बेटा बचे हुए टाइम में ना, जो बचा हुआ टाइम है, अब 2 महीने का 3 महीने का आपके पास और कोई ऑप्शन नहीं है. ठीक है, आप देखो इसको. Have faith on me, आप देखो अभी तक का मेरा एक्सपीरियंस है. लोग सिर्फ ये करके जाते हैं और उनका काम बन जाता है. ठीक है, एंड ऑफ कोर्स अलोंग विद इट PIB 247 सेशंस, PIB 247 भी करके जाना है. ठीक है जी, एंड फॉर द एनरोल्ड स्टूडेंट आई हैव प्रोवाइडेड द कंप्रिहेंसिव 3 गवर्नमेंट स्कीम्स PDF, गवर्नमेंट स्कीम Part 1, Part 2, and Part 3, वेयर आई हैव प्रोवाइडेड ऑल द गवर्नमेंट स्कीम्स अलोंग विद PIB 247 के आपको मंथली PDF तो मिलते रहते. ठीक है, नाउ ये हो गए सोर्सेस. अब अगर आप गूगल के थ्रू जाओगे तो गूगल में ऑथेंटिसिटी मैटर करती है. नाउ व्हाई आई एम सेइंग दिस, बिकॉज गवर्नमेंट स्कीम इज अ टॉपिक वेयर एवरी डे न्यू अपडेट इज देयर, एवरी डे अ न्यू अपडेट इज देयर. सो इट इज वेरी डिफिकल्ट फॉर यू गाइज टू आइडेंटिफाई विच अपडेट, आई मीन कौन सी स्कीम में कब अपडेट आई, कहां अपडेट आई, किस वेबसाइट ने उसको सही दिखाया है. दैट इज समथिंग विच इज वेरी डिफिकल्ट फॉर यू गाइज टू आइडेंटिफाई. ठीक है ना, तो गूगल पे अगर आप जाओगे तो ऑथेंटिसिटी कह सकते हो, या फिर डेटा जो है मान लो किसी वेबसाइट ने डाल के किसी स्कीम के रिस्पेक्ट में डाल के रख दिया, राइट, पर अगले दिन उसमें कोई अपडेट आ गई, तो वो वेबसाइट रोज तो डेटा अपडेट करेगा नहीं. दैट वेबसाइट विल नॉट अपडेट द डेटा रेगुलरली, देन व्हाट विल हैपन, व्हाट विल हैपन, आपने कुछ गलत डेटा पढ़ लिया और आप एग्जाम में गए और वो क्वेश्चन गलत हो सकता है आपका, राइट. यू कैन गूगल इट, बट यू हैव टू you know, you have to be aware about the authenticity. ठीक है, आपको देख के चलना है कि जो मैं इंफॉर्मेशन पढ़ रहा हूं या पढ़ रही हूं वो सही है या गलत है. ठीक है, now what are the elements that you have to cover in a particular scheme. ठीक है, now अगर आप खुद से पढ़ना चाहते हो, no problem, मैं उनके लिए भी बात करूंगा जो खुद से पढ़ना चाहते हैं. ठीक है, आप जहां मर्जी से पढ़ सकते हो, PIB sources मैंने आपको बता दिए. ठीक है, खुद से पढ़ने वाले भी
या मेरे से पढ़ने वाले, राइट? एलिमेंट्स ऑफ अ स्कीम क्या है? यू हैव टू कवर दी ऑब्जेक्टिव, यू हैव टू डिटरमाइन द ऑब्जेक्टिव ऑफ एनी पर्टिकुलर स्कीम, यू हैव टू अंडरस्टैंड दी ऑब्जेक्टिव, ठीक है? एन ऑब्जेक्टिव कैन बी इजिली डिराइव फ्रॉम द नेम ऑफ द स्कीम ओनली, उसको हम नाम से ही डिराइव कर सकते हैं, देयर इज नो प्रॉब्लम इन दैट। ये मैंने आपको कई बार सिखाया है इन द वीडियोस। देन ऑफ कोर्स द लॉन्चर व्हिच इज द वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट, मिनिस्ट्री। मिनिस्ट्री जनरली कैन बी डिटरमाइंड फ्रॉम द नेम ऑफ द स्कीम, बिकॉज इफ द नेम ऑफ द स्कीम इज प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, देन ऑफ कोर्स वी आर टॉकिंग अबाउट द क्रॉप्स इंश्योरेंस, देन व्हिच मिनिस्ट्री विल बी इंप्लीमेंटिंग इट, इट विल बी इंप्लीमेंटेड बाय मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर एंड फार्मर्स वेलफेयर, सो इज देयर एनी डाउट इन इट? No. Targets, if there are any targets in that particular scheme, you have to remember that. If there is any nodal implementing agency, like for example, in Ayushman Bharat, we have National Health Authority. So you have to remember the implementing agency. And if there are any other key features. ठीक है जी? So these are the elements of a scheme that which you have to cover from any official document which you want to cover. Now, how to cover government schemes? अब ये सबसे बड़ा मुद्दा है कि ये गवर्नमेंट स्कीम को पढ़ते वक्त कैसे पढ़े, कैसे इतनी चीजें याद रखें, हाउ वी कैन डू दैट। सो वेन आई स्टडी गवर्नमेंट स्कीम्स एंड आई वेन आई टीच गवर्नमेंट स्कीम्स, दोनों ही समय आई डिवाइड अ स्कीम इंटू टू पार्ट, वन पार्ट इज एफर्टलेस लर्निंग एंड वन पार्ट इज थिंग्स दैट यू हैव टू रिमेंबर। एफर्टलेस लर्निंग इज दैट विच यू हैव टू अंडरस्टैंड अबाउट अ स्कीम, राइट, विच यू डोंट हैव टू रिमेंबर वर्ड बाय वर्ड, ठीक है? एंड The things to remember are those which you have to remember. You have no options. Okay? Let's talk about this thing with the help of an example. So I have taken an example of Paramparagat Krishi Vikas Yojana. Paramparagat Krishi Vikas Yojana. What is the meaning of Paramparagat? Traditional. What is the meaning of Paramparagat? Traditional. What is Krishi? Farming. And what is Vikas? Development. Right? What is Vikas? Development. So which means we are talking about development of traditional farming. And what is that traditional farming? जब हम पहले चलते, जब हम आज से let's say 100 साल पहले या 2 साल पहले farming करते थे, तो were we using fertilizers? Were we using chemicals in the agriculture? No, absolutely not. What were we doing then? We were using natural, you know, natural manures, natural fertilizers. Right? Which means actually the entire farming was organic. Natural. So traditional way, this the scheme's objective is to promote traditional methods of farming, thereby promoting the natural farming or the organic farming, the organic farming or the natural farming. So this is the objective of the scheme. So if you understand like this, so do you think that you have to again read the objective of the scheme? I believe no. Okay? So this is the effortless learning which you don't have to remember, which you don't have to read again and again, if you are able, if you can understand it once properly, ठीक है? तो आपको दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, alright? Now, जैसे अब यहाँ पे targets है, targets आपको याद करने पड़ेंगे, targets में कोई इसमें वो नहीं लग सकता, ठीक है? These are all the effortless learning. Now, of course, this is what implementation framework. They are not going to ask implementation framework, ठीक है? They are not going to ask implementation framework, but to have a whole idea of the scheme, you need to study it. Ek bar padlo, okay, there is a National Advisory Committee chaired by Secretary. There is a State Department of Agriculture or agency nominated by the state government at the state level. And at the district level, there is a district level executive committee chaired by the collector. So do you think that the RBI is going to ask this question? No, they are not going to ask. So why are we studying it? To have a whole idea about this scheme. All right? Let's talk more about it. Now, these are all understandable things. What is this? This scheme promotes organic farming. Ye to humein pata chal gaya hai. And they are following an approach to promote organic farming. And that is what? Cluster approach. What is the meaning of cluster? It must be a group. It must be a group of farmers. Okay? And that is that only. 25 to 50 such groups covering 500 to 1000 hectare shall constitute one cluster. So, cluster ka matlab bhi samajh mein aa gaya. Right? तो आई बिलीव अगर आप ये भी इसको अच्छे से ध्यान से पढ़ लोगे तो आपको दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं पढ़नी चाहिए एक्सेप्ट ऑफ कोर्स दीज नंबर्स, राइट? नाउ पीजीएस सर्टिफिकेशन, व्हेनेवर वी टॉक अबाउट ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स देयर मस्ट बी अ रोल ऑफ पीजीएस सर्टिफिकेशन, बिकॉज पीजीएस सर्टिफिकेशन व्हाट इज दैट? इट इज दैट सर्टिफिकेट विच इज गिवन
to all the organic products. Any organic product which is produced has to have this particular PGS certification. ठीक है, तो ये भी क्लियर हो गया. तो whenever परंपरागत कृषि विकास योजना की बात आएगी और जैसे ही आपके दिमाग में ऑर्गेनिक फार्मिंग आया तो आपके दिमाग में पीजीएस सर्टिफिकेशन आना चाहिए. आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए? तो दिस इज हाउ यू नीड टू मेक द लिंक्स. ठीक है, ये दो कॉम्पोनेंट्स है बस, इसके नाम है. अगर नाम आपको समझ में आता है तो ठीक है, अदरवाइज भी आपको याद करने पड़ेंगे नाम. द नेम ऑफ द कॉम्पोनेंट्स इज इनफ. नाउ ऑफकोर्स, अब ये देखो, ये कॉम्पोनेंट्स की एक्सप्लेनेशन है. ठीक है, कॉम्पोनेंट्स की एक्सप्लेनेशन इतनी डीप है तो आपको लगता है कि आरबीआई जाएगा इसके अंदर और आपसे पूछेगा? नहीं पूछेगा. बट हमें पढ़ना क्यों है? पढ़ना इसलिए है ताकि हमें एक आइडिया लग जाए स्कीम का, कि वो कितना भी डीप क्वेश्चन पूछे तो वी वुड बी ऑल रेडी टू टैकल दैट क्वेश्चन. ठीक है, इसी तरीके से ऑल दीज थिंग्स आर एफर्टलेस, आर अंडर द एफर्टलेस लर्निंग पार्ट. नाउ व्हाट ऑल यू हैव टू रिमेंबर, व्हाट यू हैव ऑल यू हैव टू रीड अगेन एंड अगेन. आपको बिल्कुल रटना पड़ेगा कुछ चीजों को, वो ये है. जैसे लॉन्चर आपको रटना पड़ेगा, फाइनेंशियल असिस्टेंस आपको रटना पड़ेगा, ये सारी चीजें आपको रटनी पड़ेंगी. यू हैव टू क्रैम ऑल दीज थिंग्स. ठीक है, सो दिस इज हाउ आई डू द स्कीम, दिस इज हाउ आई टीच द स्कीम्स. ठीक है, अब नाउ द वेरी यू नो द बिगेस्ट क्वेश्चन ऑफ द आवर, हाउ टू रिमेंबर सो मच डेटा, हाउ टू रिमेंबर इतनी सारी गवर्नमेंट स्कीम को कैसे याद करें भाई, कैसे होता है ये चीज. कल वाला अगर आपने सेशन देखा होगा या मेरा सेशन अगर आप फॉलो करते हो तो आई नेवर पुट अ पेपर. जैसे कुछ लोग होंगे, आई डोंट नो, आई विल नॉट टेक द नेम्स, जो कि साइड में पेपर रख के आप लोगों को पढ़ाते होंगे. आई नेवर डू दैट, नेवर एवर डू दैट, बिकॉज इफ आई एम एक्सपेक्टिंग टू डू दैट मच हार्ड वर्क फ्रॉम यू, आई ऑल्सो हैव टू डू दैट मच हार्ड वर्क टू टीच यू. ठीक है, अगर मैं आपसे उम्मीद कर रहा हूं कि हाँ भाई 200 पेज का डॉक्यूमेंट पढ़ के आ जाना कल, तो क्या मैं वो खुद करके देख रहा हूं कि मैं खुद कर पा रहा हूं कि नहीं कर पा रहा हूं? तो यस, आई एम एबल टू डू दैट एंड दैट्स व्हाई आई एम एक्सपेक्टिंग इट फ्रॉम यू एज वेल, राइट? एंड हाउ आई एम डूइंग दैट, देयर इज ओनली वन वे गाइस, रिविजन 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 एंड रिविजन. प्लीज मार्क माई वर्ड्स, डू इट. एक बार आप करके देखो, एक गवर्नमेंट स्कीम को, एक डॉक्यूमेंट को अगर आप 5 बार पढ़ोगे तो डोंट यू थिंक दैट वो आपको बिल्कुल याद हो जाएगी. आपका नाम आपको याद है कि नहीं है? आपके पापा का नाम आपको याद है कि नहीं है? क्यों याद है? एप्पल को एप्पल कहते हैं, ये आपको याद है कि नहीं याद है? आपकी गर्लफ्रेंड का नाम आपको याद है कि नहीं याद है? क्यों याद है? क्योंकि रोज नाम जपते हो. तो किसी चीज का रोज नाम जपोगे तो वो याद होगी कि नहीं होगी? बिल्कुल होगी, डेफिनेटली होगी. ठीक है, और अगर आपको कोई और गुरु मंत्र दे रहा है कि ये ट्रिक लगा लो वो ट्रिक लगा लो, मत फॉलो करो भाई. देखो, एट द एंड ऑफ द डे अगर आपके पास 100 ट्रिक्स है, ठीक है, 100 ट्रिक्स है फॉर 100 गवर्नमेंट स्कीम्स, तो यू हैव टू रिमेंबर दीज ट्रिक्स एज वेल और नॉट? यू हैव टू रिमेंबर इट. तो 100 ट्रिक्स याद करने की बजाय 100 फैक्ट याद कर लो, दैट वुड बी मोर इजी. एंड इन द अगर ट्रिक के साथ प्रॉब्लम क्या है मैं बताता हूं, एग्जामिनेशन में अगर ट्रिक भूल गए तो गड़बड़ हो जाएगी, फिर कोई कुछ भी याद नहीं आ पाएगा, कुछ भी हेल्प नहीं हो पाएगी. ऑल राइट, सो देर इज ओनली वन वे टू रिमेंबर, देर इज ओनली वन वे टू यू नो रिमेंबर द स्कीम एंड दैट इज रिविजन रिविजन रिविजन. ठीक है, इन वर्ड्स ऑफ विद्या बालन, याद करने का एक ही तरीका है साहब, रिविजन रिविजन एंड रिविजन. ऑल राइट, सो गाइज दैट्स ऑल विच आई वॉन्टेड टू डिस्कस टूडे. आई होप all the doubts with respect to government schemes are clear. Abhi bhi agar aapko koi doubt hai to you guys can ask me in the comment section. Aur bhi agar kuch doubt hoga aur bahut sare doubts agar hue to I'll make a separate video on that. Theek hai, keep studying and keep studying hard and do join the revision sessions which are being provided absolutely free on the YouTube. Theek hai, please make use of such sessions, right? And please don't lose out the time, please be serious on your studies. And we all are here for you in this journey. Keep studying and keep studying hard. Goodbye, take care, and God bless.